बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, आप सब ठीक ठाक होंगे। आप देखते हैं मेरी वीडियो, मुझे बड़ी खुशी है। बहुत से लोगों के कमेंट्स आते हैं, बहुत से लोग इसको लाइक करते हैं। अच्छा, आज मैं जिस चीज़ का रिव्यू करने वाला हूँ वो कैनवुड की एक प्रोडक्ट है, एसी है ये कैनवुड का। अब मैंने ये अक्सर देखा है कि लोग एसी परचेज़ करते हैं तो वो कहते हैं हमने ग्री का लेना है, हमने मित्सुबिशी का लेना है, हमने किसी और अच्छे ब्रांड का लेना है। लेकिन मैंने जो ऑब्ज़र्व किया है कि ये जितने कहते हैं कि सेविंग एनर्जी होती है, उतनी एनर्जी की सेविंग बिल्कुल नहीं होती। बस ये होता है कि ये लो वोल्टेज पे चलते हैं। और आप किसी भी कंपनी का ले लें, किसी भी अच्छे डॉलर्स का ले लें, हायर का ले लें, कैनवुड का ले लें, किसी भी अच्छे ब्रांड का ले लें, ज़रूरी नहीं कि आपने 1.5 लाख का, 1,25,000 का, 1,20,000 का एसी लेना है। अब ये मैं आपको इसकी स्पेसिफिकेशन बताता हूँ। हर चीज़ हीट एंड कूल है, इसमें भी वही गैस है 410 जो गैस जो होती है, R410 गैस। और इसमें एलईडी और इसके अलावा ऑटो, इसका मतलब रीस्टार्ट, और मतलब सारा सिलसिला वही है जो एक अच्छे ब्रांड की होता है। और ये कैनवुड का ब्रांड जो है ये बड़ा ज़बरदस्त है, ये हमारा आजमुदा है और मैं इसको रेकमेंड करूँगा। एक तो इनकी प्राइस कम होती है कैनवुड वालों की, और दूसरा ये होता है कि एफिशिएंसी इनकी बड़ी ज़बरदस्त है। इसका भी 3D उसका एयर फ्लो है। कमरा बड़ा अच्छा कूल करता है, बड़ा ज़बरदस्त कूल करता है। और मुझे इसमें कोई हेजिटेशन फील नहीं हो रही कि आप कहो कि कैनवुड का क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि ये मेरा एक्सपीरियंस्ड है और मैं इसी को रेकमेंड करूँगा। बड़ा अच्छा है एसी, आप यूटिलाइज़ करो। ये वाइट कलर का है और इसकी एलईडी बड़ी ज़बरदस्त है, और इसका आउटर और इनर यूनिट जो है वो मैं आपको अलग-अलग दिखा रहा हूँ। ये इसका इनर यूनिट है, ये उसका स्टिकर लगा हुआ है कैनवुड का। इसके अंदर ही हिडन एलईडी है, पता नहीं चलता है एलईडी, लेकिन जैसे ही आप ऑन करते हो तो आपको नज़र आ जाता है कि इसकी एलईडी जो है वो नज़र आ रही है। और इसकी स्लिम सा स्मार्ट सा है, कमरे में लगा हुआ बड़ा खूबसूरत लगता है। और ये कमरे को पूरे को कूल भी करता है, और सर्दियों में अगर आप हीट करना चाहो तो हीट भी करता है। और रिमोट जो है इसका अंदर होता है, इसके बॉक्स के अंदर ही होता है। ये आपको मैं रिमोट इसका दिखा रहा हूँ। ये भी बड़ा स्लिम स्मार्ट रिमोट है उसका है, जिसमें सारे फंक्शन हैं। आपने स्विंग करना है, आपने ऑफ़ करना, ऑन करना, जो भी करना है। अब मैं आपका इसको आउटर यूनिट जो है वो भी आपको दिखाता हूँ। ये इसका आउटर यूनिट है, जिसमें आपको दिखा रहा हूँ कि ये देखें, बड़ा इसका आउटर यूनिट जो है बड़ा परफेक्ट और बड़ा ज़बरदस्त है। ये देखें इसकी ये स्पेसिफिकेशन सारी लिखी हुई हैं आउटडोर यूनिट की। और ये 12,000 जो है BTU है ये एसी। ये चूँकि 1 टन का है, अगर 1.5 टन का होगा तो वो 18,000 BTU होता है। ये मेरा कमरा जो है वो 12x12 है, और उसको कूल करने के लिए ये सफिशेंट है, मतलब उसको बड़ा अच्छा कूल करता है। तो मैं आपको यही रेकमेंड करता हूँ, आप ज़रूर कैनवुड का परचेज़ करें। इसकी एक तो प्राइस कम होती है, एफिशिएंसी ज़बरदस्त होती है, और आप लेंगे तो आपको मज़ा आएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।